जूते कितना भी महंगा हो वो रहता है पैरों के नीचे। हम भाई मजदूर आदमी हैं। हम आप लोग के लिए एंटरटेनमेंट करने के लिए जब टाइम मिलता है मजदूर करने के बाद वीडियो छोड़ता हूँ, ना कोई लाइक ना कमेंट ना शेयर ना सब्सक्राइबर बढ़ता है। मैं कोई स्टार नहीं हूँ, इसलिए हमको लाइक कमेंट शेयर नहीं मिलता। हम लोग को लिए स्टार होते तो कोई ऐसे कर देता है, कोई ऐसे कर देता है, कोई बुम्बास्टिक बोल देता है। उनको ढेर सारे लाइक कमेंट शेयर बचा मिलता है। हम मजदूर आदमी हैं, कितना भी कोशिश करें लेकिन हमको लाइक कमेंट शेयर नहीं मिलता, ना कोई सब्सक्राइब ज़्यादातर मिलता है, कोई एक आधा दुक्का मिल जाता है। हम स्टार नहीं हैं, हम मजदूर आदमी हैं।